यहाँ पर देखिए ये है बोया का माइक्रोफोन और इस माइक्रोफोन का आप लोगों को साउंड सुनाने वाला हूँ, इसका साउंड कैसा होता है। तो यहाँ पर देखिए ये अभी जो साउंड आ रहा है ये मेरा फ़ोन का साउंड आ रहा है, फ़ोन से आ रहा है। और आप जो साउंड आ रहा है ये आते हैं माइक से, मतलब इस माइक से साउंड आ रहा है तो थोड़ा शायद अलग आ रहा है। लेकिन अगर आप इसका थोड़ा सेटअप कर लेते हो, थोड़ा एडिट कर लेते हो, और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक बोया का एप्लीकेशन मिलता है। मतलब ये अगर आप डाउनलोड करके ऐसे थोड़ा एडिट करते हो तो बहुत अच्छा साउंड आते हैं। और अगर आपको ये सब नहीं आती है तो वो मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और इस चैनल में आप लोगों को सारे के सारे डिटेल में वीडियो मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।